तेरे पास कुछ बोलने को है ही नहीं तो मेरे करियर का स्ट्रगल दिखा रहा है। कल वहाँ था आज देख मैं कहाँ पर हूँ, एमीवे हर जगह छा रहा है। हाँ पहले नहीं होते थे पैसे, हाँ पैदा नहीं हुआ था मैं रैपर, हाँ सब कुछ मैं सीखता हुआ आया, आज भी मैं सीख ही रहा हूँ यहाँ पर। धोखे में कमाता भाई तू लेकिन मैं क्या करूँगा पता है, मैं चिल्लर उठा के पिल्लर बना दूंगा, हर एक गाना मेरा किल्लर बना दूंगा, ज्यादा जलूंगा तो खुद को जला दूंगा, कंपटीशन ना कर फट से हरा दूंगा।